हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं मैकबेरी एलियस सिरप के बारे में। मैकबेरी एलियस सिरप मुख्य रूप से बलगम वाली खांसी के लिए यूज किया जाता है और एलर्जी के लक्षण में जैसे आँखों से पानी आना, छींके आना, नाक का बहना, गले में खराश का होना और कफ वाली खांसी को ख़त्म करने के लिए यूज किया जाता है। अन्यथा आप डॉक्टर के सलाह से ज़रूर लें।